हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टोसेक सिरप के बारे में। जो कि इसकी कंटेंट की बात करें तो ट्रिप्लोरोडीन हाइड्रोक्लोराइड एंड कोडीन फास्फेट कप सिरप। वैसे बात करें इसके फ़ायदे की, अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी आती है, बलगम आता है, कैसी भी खांसी हो, सूखी खांसी या कफ वाली खांसी, हर प्रकार की खांसी को ये बंद करेगा। कंपनी की बात करें दोस्तों तो इसे एबॉट कंपनी बनाती है। प्राइस की बात करें दोस्तों तो 271 रुपये इसकी प्राइस होती है। आपको हर मेडिकल स्टोर से आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। बहुत ही अच्छा इसका रिस्पॉन्स होती है। 10 ml सुबह और 10 ml शाम आप इसको ले सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।